हेलो, राधे राधे। आशा करती हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है अपना चैनल श्रीजी क्लाउड किचन में। अभी मुझे एक ऑर्डर रिसीव होता है। इसमें होता है 2 प्लेट छोले भटूरे, 1 प्लेट राजमा चावल, 1 प्लेट छोले पूरी। ऑर्डर रिसीव होते ही मैं लग जाती हूँ बनाने में। सबसे पहले मैंने भटूरे का डो लगाया, फिर मैंने राजमा चावल बनाए, फिर मैंने छोले बनाए। सारा खाना पैक करके रखा, तब तक भटूरे का डो सेट हो गया था। इसी बीच मुझे एक और ऑर्डर रिसीव होता है, जिसमें होती है हाफ दाल फ्राई। तो मैंने पहले ये वाला ऑर्डर प्रिपेयर करके हैंड ओवर किया, फिर मैंने पूड़ियाँ बनाई और भटूरे बनाए। भटूरे देखिए कितने बढ़िया फूले फूले भटूरे बने हैं। इसी बीच डिलीवरी पार्टनर भी आ गए थे। खाना मैंने पैक करके उनको हैंड ओवर किया। राधे राधे।